वेलकम साथियों। तो आ चुके हैं हम अगले वीडियो पे और एक बहुत बड़ा बदलाव यहाँ पे आज देखने को मिला, इसीलिए मेरी जो वीडियो है थोड़ा लेट हो गई। इसमें हम फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट का जो कंप्लीट हो गया उस पर रिव्यू करेंगे, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट का हमने पहले ही रिव्यू कर दिया है। सेकेंड शिफ्ट का और कुछ जो बदलाव कर रहा है, जो टाइपिंग सेंटर पे बदलाव हो रहे हैं, उसके बारे में यहाँ पे देखेंगे। तो अगर आप ये वीडियो मिस कर जा रहे हैं तो आपके लिए नुकसान हो सकता है, क्योंकि इसमें हम बहुत ही ज़रूरी चीज़ें यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना देर किए वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। अब की बार इस जो सेकेंड शिफ्ट में अभी बात करें तो बड़ी ज़्यादा संख्या में अभ्यर्थी फेल हो गए हैं और मैटर की वजह से फेल हुए हैं। केवल मैटर की वजह से ये अभ्यर्थी फेल हुए हैं और मैटर कैसा आ रहा है हम यहाँ पे देखने वाले हैं। ठीक है, जैसे कि आपको पता है कि हम रोज़ आपके लिए वीडियो लाते हैं, जो भी टाइपिंग सेंटर पे प्रॉब्लम होती है उसके बारे में हम यहाँ पे आपसे डिस्कस करते हैं। तो इसमें आज मैटर की जो प्रॉब्लम हुई है और मैटर इतना हार्ड दे दिया गया है, जैसे ये देखें फुल रिव्यू लिखा हुआ है कैपिटल लेटर में इतने बड़े वर्ड आ जा रहे हैं। मतलब 8 से 10 लेटर के जो है वर्ड आ जा रहे हैं कैपिटल लेटर में। तो इसके लिए बहुत सी एक इम्पॉर्टेंट बात है, वो हम बताएंगे, थोड़ा वीडियो पर बने रहें। उसके लिए और भी कई उपाय हैं इसको पास करने के, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। और क्या बदलाव कर रहे हैं, सबसे पहले कैपिटल लेटर वाला एक सिस्टम हो गया। कैपिटल लेटर में ज़्यादा वर्ड आ रहे हैं और उसके बाद अगर कितने आप स्किप करेंगे, स्किप करने की भी एक सीमा होती है, कितने स्किप करेंगे। तो कैपिटल लेटर का सॉल्यूशन भी हम यहाँ पे देने वाले हैं। और स्पेशल कैरेक्टर आ रहे हैं, जैसे डैश हो गया, कॉमा हो गया, फुल स्टॉप हो गया, इंग्लिश में आ रहे हैं। और हिंदी में आपको पता है डैश आ रहा है। ये जो रीड वाला जो ऐसे लगता है नीचे, जैसे क्र ऐसे जैसे लिखा जाता है, तो नीचे वाला जो रेड वाला लगता है मात्रा वो आ रहा है। और कॉमा आ जा रहा है और फुल स्टॉप आ जा रहा है। और साथ में ये जो है फुल स्टॉप ये वाला आ जा रहा है। ठीक है, कॉमा डॉट फुल स्टॉप, ये 3 वर्ड आ रहे हैं। और आज तो जैसे ऐसा वर्ड हिंदी में देखने को मिल गया, जो जैसे जा लिखा होता है नीचे यहाँ पे बिंदी होती है, इस तरीके के वर्ड आ रहे हैं। कभी रा के नीचे यहाँ पे बिंदी वाला आ जा रहा है। तो ये थोड़ा मैटर में चेंजिंग किए हैं और थोड़ा हार्ड लेवल का मैटर पूछने लगे हैं। तो आगे के अभ्यर्थियों के लिए ज़रूरी यही होगा कि जुड़े रहें हमारे चैनल से, और जो भी अपडेट आती है उसमें अपने आप को भी अपडेट करते रहें, जिससे अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं, तो आपको कोई परीक्षा में प्रॉब्लम ना हो। और हम यहाँ पे उसका सॉल्यूशन बताने वाले हैं। मेरी टाइपिंग पे आपको पता है अभी हमने रिक्वेस्ट की है, तो बहुत जल्द वहाँ पे 10 मिनट और 15 मिनट के जो वर्ड हैं टप वाली श्रेणी में आने वाले हैं। ठीक है, रैंडमली वर्ड जो टप श्रेणी में है वो आने वाले हैं, हमने रिक्वेस्ट कर दी है। बहुत जल्द कोशिश करेंगे वो आने की। और 10 से 15 मिनट वाले हैं, उनको आप प्रैक्टिस कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और ये जो यहाँ पे जो कैपिटल लेटर का जो सॉल्यूशन है, इसमें आप कैप्स लॉक का प्रयोग कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कैप्स लॉक अलाउ नहीं है, मगर मैं बता रहा हूँ कैप्स लॉक पूरी तरीके से अलाउ है और इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। आप कैप्स लॉक दबा के इतने लेटर टाइप करके फिर कैप्स लॉक दबा के निकल जाएं, क्योंकि अगर शिफ्ट के साथ इन्होंने दबाएंगे तो आप इतनी देर में, आप जितने में फुल रिव्यू लिखेंगे, इतनी देर में आप 5 से 6 वर्ड लिख लेंगे। तो अगर कैप्स लॉक का प्रयोग करते हैं तो ज़्यादा आपका टाइम ख़राब नहीं होगा और आप आराम से यहाँ पे करने वाले हैं। ठीक है, तो और अभी हम आंकड़े अगर देखें तो आंकड़े भी हम आपको बता देते हैं।